हेलो दोस्तों, राधिका मोबाइल रिपेयर में आप लोग को स्वागत है। मेरे पास में जियो का फ़ोन है F220V। इसका प्रॉब्लम है, बहुत सारे प्रॉब्लम है, तो आप लोग को बताते हैं और सभी को स्टेप बाय स्टेप से प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। देखिए, सबसे पहला तो कस्टमर ने बताया मैक प्रॉब्लम है और चार्जिंग नहीं ले रहा है। देखिए, यहाँ पर किसी टेक्नीशियन भाई ने जीनर डायोड लगा के डायरेक्ट कनेक्शन किया हुआ है, पर जियो फोन होने वाला ऐसा नहीं है। तो मैक को भी रिमूव कर देते हैं। सबसे पहले जीनर डायोड को रिमूव करते हैं और चार्जिंग जैक को भी रिमूव करेंगे, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप से इसका काम करेंगे, रिपेयर करेंगे। इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए। देखिए, जीनर डायोड को निकाल दिए, उसके बाद में चार्जिंग जैक को भी निकाल देंगे। ये भी निकल गया। और मैक को भी लगाना है। सबसे पहले चार्जिंग जैक को लगाएंगे, अच्छी तरह से क्लीन कर लेते हैं, डिसोल्ड कर देंगे और क्लीन कर देते हैं। देखिए, एक दूसरा प्रॉब्लम और निकल गया। बैटरी कनेक्टर देखिए, ब्रश क्लीन करने के दरमियान में ही ये अपने निकल गया बाहर। देखिए, एक प्रॉब्लम और बढ़ गया, यानी बैटरी कनेक्टर भी लगाना है। तो इसको सबसे पहले पुराने वालों को अच्छी तरह से इसको निकाल लेते हैं SMD की मदद से। देखिए, इसको निकालना है बाहर। उसके बाद में सबसे पहले तो चार्जिंग जैक ही लगाएंगे। देखिए, अच्छी तरह से क्लीन कर लेते हैं। देखिए, ये भी प्रॉब्लम लगता है आ गया। देखिए, ये भी आगे पीछे हो रहा है। देखिए, सिम ट्रे यानी सिम जैक भी निकल गया, ये भी टूटा हुआ है। कस्टमर ने जितना बताया उससे 2 प्रॉब्लम और निकल गया। बताइए, देखिए। तो चलिए, कोई दिक्कत नहीं है, स्टेप बाय स्टेप सबको चेंज करेंगे। और देखिए, यहाँ पर DM जो बोलते हैं, DM सही है और DP को इसका ट्रैक कटा हुआ है, तो उसको भी लगा दिए हैं वीडियो को रोक के, क्योंकि चार्जिंग जैक तो सभी टेक्नीशियन भाई लगा ही लेता है। तो देखिए, इसको वोल्टेज चेक कराते हैं। देखिए, प्रॉपर वोल्टेज मिलने लगा। जीनर डायोड लगाने की कोई ज़रूरत नहीं था, सिर्फ चार्जिंग जैक चेंज करता और DP को जम्फर करता, प्रॉपर काम करता। देखिए, सबसे पहले अभी ये हो गया। अब इसको भी वीडियो रोक के इसको भी लगा लेते हैं। इसको भी देखिए बैठा लिए हैं, सिर्फ जहाँ जहाँ रंगा कम लगा है वहाँ डिसोल्ड कर देते हैं बैटरी कनेक्टर को, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगा। इसके कारण से वीडियो रोक के ही लगा दिए हैं कहीं कहीं। तो रिसोल्ड, इसको भी रिसोल्ड अच्छी तरह से कर दिए, क्योंकि SMD से सभी जगह अच्छी तरह से रिसोल्ड प्रॉपर नहीं लगता है, इसीलिए रिसोल्ड बाद में रंगा लगा दिए। इसको मोबाइल को ऑन करके देखते हैं प्रॉपर बैटरी कनेक्टर लगा कि नहीं लगा, वो भी देखिए। चलिए, ये भी हो गया, यानी 2 काम हो गया इसका, चार्जिंग जैक और बैटरी कनेक्टर। अब बचा है मैक लगाना, तो मैक को भी लगा लेते हैं, इजी लग जाएगा, कोई ये भी बड़ी बात नहीं है। ये भी जम्फर किया हुआ था, तो मैक वर्क नहीं कर रहा था, तो रंगा लगा लीजिएगा सबसे पहले मैक में। जैसे मैं लगा लिया, उसके बाद में मैक को भी चेक कर लीजिएगा एक बार। ये ठीक है, इधर ग्राउंड मिलना चाहिए, ये भी ठीक है। मैक को चेक कर लेना चाहिए, एक साइड में ग्राउंड मिलेगा, दूसरी साइड में रीडिंग आना चाहिए। देखिए, हिट कर दिए। हिट करने के बाद ऊपर से हल्का बैठा दीजिए, रख दीजिए, हल्का सा हिला दीजिए, प्रॉपर मैक लग जाएगा। अपने हल्का सा
हिला दीजिए, प्रॉपर बैठ जाएगा। लगे तो ऊपर से हल्का सा प्रेस कर दीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। आपको लगना चाहिए कि प्रॉपर लग गया। देखिए ये भी प्रॉपर लगा लिए मैक को। अब इसको क्लीन कर देते हैं हल्का सा। क्या ये थिनर डाल देंगे, ऊपर में नहीं डालना है, नीचे बोर्ड में डालना है। ऊपर में डाल दीजिएगा तो उसका जो छेदा रहता है उसमें भूरकी उसमें चला जाएगा, तो फिर मैक ख़राब हो जाएगा। किनारे से थिनर डाल दीजिएगा, होल में नहीं जाना चाहिए, तो मैक ख़राब हो जाएगा। चलिए 3 काम हो गया, चार्जिंग जैक, बैटरी कनेक्टर, मैक भी लगा लिए। अब इसको भी चेंज कर देते हैं, सिम ट्रे को भी। सबसे पहले इसको चेक कर लेते हैं क्या सभी में रीडिंग मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। एक में ग्राउंड मिलेगा, बाकी सभी में रीडिंग मिल नहीं, एक में ग्राउंड मिलेगा, एक में एनसी यानी खाली, बाकी 4 में रीडिंग मिलेगा। देखिए ठीक है, प्रॉपर भी चेक कर लिए। अब सिम ट्रे को निकालते हैं, रिमूव करते हैं। एसएमडी की मदद से रिमूव करेंगे क्योंकि ऑलरेडी टूटा हुआ है, इसको बचाने की ज़रूरत नहीं है। इसको दूसरी ही चेंज करना पड़ेगा, रिमूव करके दूसरी लगाएंगे। देखिए निकल गया बाहर। अब इसको थोड़ा क्लीन कर लेते हैं और सिम ट्रे को अच्छी तरह से रंगा लगा दीजिएगा ताकि लगाने में सुविधा होगा। ऑटोमेटिक पकड़ लेगा हिट की दो करते समय, ये भी इजी बैठ जाएगा। एसएमडी को बोर्ड के नीचे से हिट मारिएगा या ऊपर से भी मारिएगा। नए टेक्नीशियन के लिए नीचे से बोर्ड को हिट मारिएगा क्यों ऊपर से जलने का चांस रहता है, और जिसका हैबिट है वो लगा सकता है कहीं से भी, ऊपर नीचे कहीं से भी हिट मारो लग जाएगा। तो मैं पहले भी एक वीडियो बना चुके हैं सिम ट्रे को कैसे चेंज करना है। नीचे से भी, बोर्ड के नीचे से भी हिट मार के बैठाए हैं और ऊपर से बैठाए हैं, पर इसको मैं ऊपर से ही बैठा रहे हैं। आप लोग देखिए, पहले बोर्ड को अच्छी तरह से हिट कर लीजिएगा क्योंकि रंगा पिघलना चाहिए, और ऊपर से बराबर करके चारों तरफ अच्छी तरह से और छोड़ दीजिएगा। ऊपर से हल्का प्रेस कर दीजिएगा, बैठ गया। बैठ गया, इसको चेक करेंगे, प्रॉपर बैठ गया है। देखिए सिम ट्रे, सबसे पहले एलसीडी को भी चेंज किए हैं, इसको भी न्यू लगाए हैं। तो चार्जिंग जैक चेंज हुआ, बैटरी कनेक्टर, सिम ट्रे और मैक वो चेंज हुआ, और डिस्प्ले एलसीडी भी चेंज किए हैं। न्यू एलसीडी है। इस प्लास्टिक को निकाल लेंगे। चार्जिंग भी प्रॉपर ले रहा है। अब बात रह गया इसका, चेक करेंगे। मैक का चेक करना बाकी रह गया, और सिम नेटवर्क आ रहा है या नहीं आ रहा है, सिम ट्रे काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, सिम सपोर्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो जल्दी से मोबाइल को ऑन करते हैं। आप लोग देखिए तुरंत ऑन हो जाएगा। यहाँ थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं वीडियो को। और हमारे चैनल में जाके सभी वीडियो देखिए, बहुत तरह का वीडियो मिलेगा, अनलॉकिंग से लेकर फ्लैशिंग से लेकर हार्डवेयरिंग लेकर, और कुछ टूल भी मिलेगा, फ्री टूल, जो कि आपके काम में आएगा। देखिए मोबाइल ऑन हो गया है, नेटवर्क भी आ गया है। तो दूसरी फ़ोन से फ़ोन लगा के चेक करते हैं, मैक भी चेक हो जाएगा। हेलो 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 हेलो, देखिए चेक हो गया। तो दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल में सेट कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।